की ओर से हम आपका धन्यवाद करते हैं और आशा करते हैं कि आप हमें फिर सेवा का अवसर देंगे। उतरने से पहले कृपया आप अपना चश्मा, किताब, मोबाइल फोन, कैरी बैग इत्यादि ले जाना ना भूलें। विमान ने सक्रिय रनवे पार कर लिया है। यात्रीगण चाहे तो आप अपना मोबाइल फोन का प्रयोग कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। Ladies and gentlemen, welcome to Shimla Airport. The outside temperature right now is 14 degrees Celsius. You're requested to remain seated, refrain from opening the overhead bins until the aircraft comes to a complete halt.